नींद में आने वाले खर्राटे अक्सर ही हंसी मजाक का पात्र बनते हैं। लोग इसे गहरी नींद की निशानी भी समझते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यही खर्राटे खतरे की दस्तक भी हो सकते हैं। मेरठ में दरअसल एक 10 साल के मासूम के साथ कुछ ऐसा ही हुआ, जिसे हम साधारण खर्राटा समझ रहे थे। उसने इस बच्चे के दिल के वॉल्व तक खराब कर दिए हैं। मेरठ कलाला लाजपत राय मेडिकल कॉलेज अस्पताल के गलियारों में पिछले कुछ दिनों से एक परिवार की सांसें अटकी हुई थी। वजह था उनका 10 साल का मासूम बच्चा, जिसे सोते समय तेज खर्राटे आते थे। परिवार ने कभी नहीं सोचा था ये खर्राटे उनके बच्चे के दिल को कमजोर कर देंगे। मासूम का दम घुटने लगा, उसे वेंटिलेटर पर रखना पड़ा। अगर आप रात में सोते समय खर्राटे लेते हैं तो ये खबर आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण हो जाती है। दरअसल खर्राटे लेना एक आम बीमारी है, लेकिन कई बार खर्राटे से इंसान की जान पर बनाती है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि मेरठ में कुछ ऐसा ही देखने को मिला, जहां पर 10 साल के एक बच्चे को सोते समय खर्राटे आते थे। आलम यह था कि जब वो सोता था तो सही से उसको नींद नहीं आती थी और वो सोता हुआ जाग जाता था। ये कहानी है मेरठ के रहने वाले 10 साल के अहिल की। अहिल को पिछले कई सालों से सोते समय खर्राटे लेने की आदत थी और वो बहुत तेज आवाज में खर्राटे लेता था, सोता हुआ जाग जाता था और रोने लगता था। उसको सांस लेने में भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था। उसके पिता ने कई डॉक्टर्स को दिखाया, लेकिन कोई सफलता नहीं मिली। लेकिन इसके बाद जब वह मेरठ मेडिकल पहुंचा तो यहाँ पर डॉक्टर्स की टीम ने इस बीमारी को डायग्नोस किया। उसके टॉन्सिल्स इस कदर बढ़ गए थे कि उसको सांस लेने में बहुत ज्यादा दिक्कत होने लगती थी। अहिल को इस बीमारी के चलते उसके दिल के वाल्व खराब हो गए थे। डॉक्टरों की जांच में जो खुलासा हुआ उसने सबको चौंका दिया। दरअसल बच्चे के टॉन्सिल इतने बढ़ गए थे कि सांस लेने वाली नली पूरी तरह ब्लॉक हो चुकी थी। गला चोक होने की वजह से ये बच्चा रात में सो नहीं पाता था। सोता भी था तो अपने ही खर्राटों से चौंक कर जाग जाता था। परिजन तो यही समझते थे कि बच्चा थक जाता है इसीलिए खर्राटे लेता है, लेकिन धीरे धीरे उसकी हालत बिगड़ने लगी। वो सो नहीं पा रहा था। परिजनों ने 1-2 बार दूसरे अस्पताल में दिखाया, फिर बाद में लाला लाजपत राय मेडिकल पहुंचे। दिल पे हाथ, दिल पे जोर पड़ा था जब सांस नहीं आता ऐसे गले से। डॉक्टर को जो आपने दिखाया, क्या बताया उन्होंने? दिल पर क्या सोचा? उन्होंने ये कहा है जब ये सांस नहीं ले पाता तो दिल पे जोर पड़ता है, इसके वाल्व जो है वो खराब हो गया। दिल पे जोर पड़ गया, दिल फैल रहा था। यहाँ तो मेडविन अस्पताल में एक दफे गए, फिर तो मेडिकल से ही चला इसका। अच्छा। 2-3 दफा गया है, दोनों दफा वेंटिलेटर पर आया वहाँ। फिर आप मेडिकल गए तो वहां पर क्या बताया डॉक्टर ने? कैसे पता लगा इसकी बीमारी है? मैम ने चेक करा था, मैम ने बताया, फिर इनका टॉन्सिल है, इन्हें ऑपरेशन होगा इनका गला। पहले सही हो गया था, उन्होंने छुट्टी कर दी थी। आपको ज्यादा सीरियस हालत में गया था। ऑपरेशन किस चीज का गया? टॉन्सिल हो गले का। तो अभी जब से कैसा है उसके बाद तो ये सही है अब, बिल्कुल ठीक है। ठीक है। कितने परेशान थे आप और क्या कह रहे हैं? हम तो बहुत परेशान थे इसके चक्कर में, अब आराम है बहुत। हालत गंभीर थी, बच्चा वेंटिलेटर पर था। कार्डियोलॉजी पीडियाट्रिक विशेषज्ञों की टीम ने एक चुनौतीपूर्ण फैसला लिया। बच्चे की सर्जरी की गई। डॉक्टरों ने उसके गले की उस रुकावट को दूर किया जो उसकी जान की दुश्मन बनी हुई थी। डॉक्टरों ने बताया कि जब शरीर को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिलती तो दिल को दोगुनी मेहनत करनी पड़ती है। इस बच्चे के केस में दिल के वॉल्व पर बुरा असर पड़ा था। अगर सर्जरी में देरी होती तो ये हार्ट अटैक की वजह बन सकता था। जब इस तरह के सिम्टम्स हैं बच्चे में, बच्चे की नींद प्रॉपर नहीं हो रही है, बच्चा लेट ही नहीं पा रहा है, सो ये इसका मतलब हम बहुत लेट हो रहे हैं। और इसको समझना ज़रूरी हो जाता है पेरेंट्स के लिए कि आप अपने पीडियाट्रिशियन को दिखाइए, आप अपने ENT के डॉक्टर को दिखाइए। वो एग्जामिन करके डिसाइड करते हैं कि हमें खाली एंटीबायोटिक देनी है या हमें और कोई मेडिसिन देनी है एलर्जी की, या हमें ऑपरेट करना है। तो हर चीज़ के इंडिकेशंस होते हैं, बट इग्नोर नहीं करना चाहिए। अगर हम इग्नोर करते हैं इन चीज़ों को तो चीज़ें इतनी कॉम्प्लिकेट हो जाती है कि पेशेंट का कार्डियक फेलियर हो जाए। सफल ऑपरेशन के बाद अब मासूम पूरी तरह स्वस्थ है और चैन की नींद सो रहा है। डॉक्टरों की मेहनत और फैसले ने मासूम को नई जिंदगी दी।
लेकिन इस तरह के मामले लोगों के लिए चेतावनी है। अगर आपके बच्चे को भी ये लक्षण दिखे तो सावधान हो जाइए। सोते समय तेज आवाज में खर्राटे लेने लगे, सोते सोते अचानक सांस रुकना या चौंक कर जाग जाना, दिन भर थकान और सुस्ती महसूस होना, एकाग्रता में कमी आना। अक्सर घरों में जब कोई खर्राटे लेता है तो उसे गहरी नींद का प्रतीक मान लिया जाता है, लेकिन डॉक्टरों का कहना है कि खर्राटे लेना सामान्य नहीं है। मेरठ के इस 10 साल के बच्चे का मामला एक आई ओपनर है। खर्राटे सिर्फ एक शोर नहीं बल्कि आपके शरीर के अंदर मच रही तबाही का संकेत भी हो सकते हैं। वक्त पर इलाज ही जान बचा सकता है। सरफराज अहमद, टीम न्यूज नेशन, मेरठ। आपके मोबाइल पर तुरंत आएगी ब्रेकिंग न्यूज। स्क्रीन पर सबसे पहले दिखेगी बड़ी खबर, देश दुनिया की हर खबर एक जगह। अब आपके मोबाइल पर तुरंत फटाफट इंस्टॉल कीजिए न्यूज नेशन ऐप और रखिए खुद को अपडेट।